خبرن ہوں تفصیل زاننے برو اخ نظر چن خاص خاص خبرن پیٹ عام شہری نیز علاقہ پتہ سرینگر مز سکیورٹی مزید سخت جائی جائی فورسز اہلکارن ہند خصوصی ناک مرکز طرف مزید پانچ فورسز کمپنی تعینات کرنک فیصلہ بہمی جماعت سن سالانہ امتحان ازک پٹھ شروع امتحانی مرکزن پٹھ ایس او پیز عمل مز انس حوالہ معقول انتظام تو ہاسپٹل ڈیولپمنٹ فنڈس سویت وابست کیجول تو ڈیلویج ملازمو طرف سرینگر مز احتجاج انتظامیہ خلاف نعرہ بازی انصاف فراہم کرنے مظاہرین مانگ تو ناظرین پیش خبرن ہن تفصیل شہر سرینگر مز یت پتمین دون دہن مز نامعلوم بندوق بردارو طرف ایس ڈی کالونی بٹمالنس مز پولیس اہلکار تو بوری قدل سرینگر مز اک عام شہری رات شام پت گولین ہن نشان بناونا آئے تت شہر سرینگر کین کیان علاقن مز سکیورٹی مزید سخت کرنا آمت یت دوران آج صبح پٹھ سرینگر کس لال چوک علاقس مز فورسز اہلکارو طرف خصوصی ناک لاگن اس آمت یت دوران وت پکوین ہند شناختی کارڈ تو گاڑین ہن تلاشی ہین پتہ تم برو پکنک اجازت دن یہ باون لائق زیت پتمین کیچن ہفتن دوران کیا عام شہری نامعلوم بندوق بردارو طرف گولین ہند نشان بناونے پتہ مرکزی سرکار طرف فورسز اہلکار ہز پنچ مزید کمپنی جموں کشیر مز تعینات کرنا آمت تت رات پہ دون شہرین ہز عام ہلاکس پتہ آج مرکزی سرکار طرف فیصلہ نن آمت جموں کشیر مز ان سی آر پی ایف چہ مزید پانچ کمپنی تعینات کرنے کورونا وائرس برو کن ان پتہ یت پریت شعبہ ست ست تعلیم ہند شعبہ تہ سٹھ متاثر سپد تو طالب علم ہز پڑھائی تہ متاثر وچھن آئی تاہم چہ حالات معمولس پہ ان پتہ سٹیٹ بورڈ آف سکول ایجوکیشن طرف سالانہ امتحانات ہند باپت شروعات کرنا آمت یت دوران آز وادی ہندین مختلف علاقن مز بہمی جماعت حوالہ قائم کرنا آمتن امتحانی سینٹرن مز بہمی جماعت ہندو طالب علمو طرف شرکت کرنا آئی یت امتحانی مرکزن پہ انتظامیہ طرف طالب علم ہند باپت معقول انتظام کرنا اس آمت تت اس ایس او پیزن ہند خاص خیال تھونا آمت یت زن طالب علم تو امتحانی عمل حفاظت یقینی بناونے یی یپر کئیو علاقوں پہ سنس نیوز رومس طالب علمو طرف فون کال کرت ون آمت زدوے انتظامیہ طرف امتحانی سینٹرن پہ معقول انتظام کرنا اس آمت تاہم چھ طالب علم امتحان دنس دوران برابر وقت مہیا کرنا آمت یم کن طالب علم مشکل مز ہین آئی یل زن طالب علم طرف انتظامیہ مانگ کرنا آئی وقت گس مزید بڑھاؤن یون یت زن تم پیپر دنس دوران کن قسم مشکل ویترن پین ارینجمنٹس اچھے ہے اینڈ دیر از سوشل ڈسٹینسنگ اینڈ دیر از آلسو ہیٹنگ ارینجمنٹس ایز ویل تو ایز سچ کوئی پرابلم نہیں ہوئی ایکسیپٹ فار دا ایشو of time because the time has been reduced by like half an hour so and the paper has like achhi khasa length so it's like we have this problem ke I guess time should be at least increased by 30 minutes more because it's not like we just have to attempt we have to select the questions as well so yeah there's that exactly they were the questions were easy the questions were comparatively you know not of that standard but I'm Palak hai aaj mera 12th ka pehla exam tha english ka newala mera center newala public school mein tha and hamara exam bahut acche se hua humne yahan pe bahut acche se sops follow hui yahan pe bahut acche se sops wagera bhi follow hui from temperature checking to sanitation yahan pe sab kuch bahut acha tha kaise arrangements the exam bahut acche nice social distancing bhi bahut thi aur acha tha overall sara heating system extra tha sorry heating system tha ha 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 جی ہاں یہ جو سینٹر ہے یہ لائف سیم انٹرنیشنل اسکول میں ہے اس ٹائم تو میں اسپرینٹ ہوں ایک سینٹر کا تو جو بھی گائیڈ لائنس تھی پیچھے سے تو اس حساب سے اسکول نے پریپریشن رکھی تھی اچھی رکھی تھی تو سیٹنگ ارینجمنٹس کا جہاں تک سوال ہے وہاں بھی پراپر سوشل ڈسٹینسنگ کا ہم نے خیال رکھا کہ
हम ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर पुलवामा की तरफ से है यहाँ पे, जो कि आपको पता है कि आज 12th के एग्ज़ाम शुरू हुए हैं। इस लिहाज से हमें पहली गाइडलाइंस थी कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर होना चाहिए, जिसमें कि हमें स्टूडेंट्स की स्क्रीनिंग करनी थी, थर्मल आयर स्क्रीनिंग, और जिस पे हमें चेक करना था बॉडी टेम्परेचर, और दूसरा हमें मास्कअप, जो स्टूडेंट जिनको मास्क नहीं थी उनको मास्क देनी थी, ताकि जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है वो प्रॉपर तरीके से फॉलोअप हो जाए, और सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखना था, जिसमें हमने बहुत से हॉस्पिटल डेवलपमेंट फंड सहित वस्त कैजुअल तो डेलीवेज मुलाजमों तरफ आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी में एहजाज मुजाहिर करना आमुत, या दौरान एहजाज में शामिल मुलाजिम इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहजाज में शामिल कैजुअल तो डेलीवेज मुलाजमों तरफ वन आमुत युद्वे के महकमे सेहत में पीन फरज चुक सान अंजाम दिवान चे, ताहम चुन इंतजामिया तरफ तिहन मसल इंद्रावन सवाल कहा संजीद कदम तुलना आमुत, यम किन तिम एहजाज करनस पे मजबूर सपद। एहजाज में शामिल मुलाजमों तरफ चे इंतजामिया मांग करना आमुत, जे मसल इंद्रावन सवाल गेसन कदम तुलने यिन, युत जन तिम दुबार सड़कन पे यिनस मजबूर सपदन। का प्रोटेस्ट है ये जम्मू कश्मीर हॉस्पिटल डेवलपमेंट फंड हेल्थ एम्प्लॉयज़ की तरफ से है, जो हम 3 साल से कोविड वेरियर्स बने थे, आज हमें मौका आया आप लोगों का, हमें तो पहले फॉलो करना था लेकिन बदकिस्मती की वजह से सरकार हमें मजबूर कर देती है यहाँ आने के लिए, क्योंकि हमारी फरियाद आप लोगों के बजाय कोई सुनता नहीं है, शायद हम थक गए हैं आप लोगों को ये सुनाते सुनाते। हमारी 3 डिमांड्स है, एक मिनिमम वेजेस एक्ट, दूसरा हमारी तनख्वाहें फाइनेंस डिपार्टमेंट से आनी चाहिए, तीसरी हमारी रेगुलाइजेशन पॉलिसी बननी चाहिए, और चौथी सबसे बड़ी जहां पे कहीं पे 1,000 रुपया मिलता है, कहीं पे 2,000 मिलते हैं, कहीं पे 3,000 मिलते हैं, कहीं पे कुछ नहीं मिलता है, सबको एक ही मिनिमम वेजेस में लाना चाहिए, ताकि हर कोई समझे कि मैं एचडीएफ पे काम करता हूं लेकिन मेरी वेजेस इक्वल होती है, मेरी वेजेस इस डेलीवेजर के साथ मिलती है। मैं आप लोगों के वसादत से सरकार को कहना चाहता हूं कि हम अभी भी वही लोग हैं जो अमन पसंद है, और अमन पसंद ही रहेंगे हमेशा, जम्मू कश्मीर में हमने काम किया है और करते रहेंगे। मैं आज लेफ्टिनेंट गवर्नर को आपके वसादत से कहना चाहता हूं, हम लोगों की तरफ देखें, हम लोग दरबदर हो गए पिछले 20 सालों से, हम एज बार हो चुके हैं, हम अब कुछ कर भी नहीं सकते, क्योंकि आज हमारे फार्म हम भर नहीं सकते, अब 20 साल हो गए हैं जेलों में बंद, जैसे हम डिपार्टमेंट में, हाँ डिपार्टमेंट को सोचना चाहिए था उस वक्त कि अगर हम सीजनल कैजुअल लेबर को 3 महीने के लिए लगाते हैं, ये लोग बस एक सवाल पे सवाल करते हैं कि ये लोग बैकडोर एंट्रीज है, सरकार ने हमें गलत पॉलिसी के तहत हॉस्पिटलों में अपॉइंट किया है, ये सरकार का सर बनता है कि अगर SRO 520 में हम आते हैं तो हम कहाँ से बैकडोर एंट्रीज हो गए। आज हर किसी के लिए कैजुअल लेवल के लिए कोई फार्म नहीं होता, उसको बोला जाता है कि आप डिपार्टमेंट चलाए, आप लोगों के साथ इंसाफ किया जाएगा, आज 20 साल हो गए, कहाँ है सरकार, कहाँ बैठी है, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे PDP हो, चाहे BJP हो, चारों सरकारों ने हमें आज तक धोखा किया है, और मैं चाहता हूँ आज गवर्नर राज है, मैं चाहता हूँ आपकी वसादत से गवर्नर तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ, सर आप खुद देख लीजिए, अगर हम इस काबिल हैं हॉस्पिटलों में काम करने के काबिल हैं तो हमें आंख रख लीजिए, अगर हमने काम नहीं किया होगा तो आप एक बार हमें जवाब कर दीजिए, हम एक ही जगह घरों में बैठेंगे। महकमे PHE चीफ इंजीनियर मुख्तार अहमद वानी ने आज जिले वर्मुल दौरे कोरमुत, यह दौरान तिमन हमरा महकमे दोयम अफसर त मौजूद है, दौरस दौरान ये जायजे मीटिंग हुन सांस करना आव, यह दौरान चीफ इंजीनियर जिलस में लूकन साफ चनाब फराहम करनस हवाले तुलना आमतन कदमन तो महकम तरफ मुतारिफ कर आमचन स्कीमन हिंज अमल आवरी हवाले जान फराहम करना आई, तत अत मौक पे चीफ इंजीनियर अफसर हिदायत दि जल जीवन मिशन कामयाब बनाव हवाले गजन चुक सान फरज अंजाम दिन यिन, युत जन प्रेत गर साफ चनाव फराहम कर। जैसा कि आपको मालूम है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक प्रोग्राम है जल जीवन मिशन, जिसके वसादत से हमने हर घर में नल का पहुंचाना है, जिससे लोगों को साफ पानी पहुंचेगा 55 लीटर्स पर कैपिटा पर डे के मकदार से। इस प्रोग्राम में इस पूरे डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट बारामूला में हमने लगभग 400 नई स्कीम्स यहाँ पर इंस्टॉल करनी है, जिससे हमारा ये ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाएगा, और इसी प्रोग्राम का जायज़ा लेने के लिए हमने यहाँ पर एक मीटिंग रखी थी, उसका मैंने जायज़ा लिया कि यहाँ के जो मैंने अफसरान के साथ कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ यहाँ पर पूरी बातचीत की, तो किस तरह ये टेंडरिंग में पार्टिसिपेट करेंगे,
तो उनसे इस बारे में पूरी बातचीत हो गई, तो यही आज की मीटिंग का मकसद था। नजबी ज़रात मोहम्मद इकबाल चौधरीन आज शारशाली पापरुक दौरे कोर्मुत यद दौरान तिम हमरा महकमक दोयम अफसर तौजूद दौरस दौरान ये तिमो कोंगस सत वस्त मुकामी काश्तकार सन तरफ जदीद तरीक़ार इस्तेमाल मज अत इंडोर सेफ्रान कल्टिवेशन प्लांट जायजे हत तु तमो वोनमुत महकम के तावन समींदारों तरफ घरन मज कोंग वपदान हवाल दिलचस्पी जाहिर कर सनत मजीद पोछर मिलने उमेद इस जन इंडो सैफरान लोग तो अमिक कोशिश कर यूनिवर्सिटी हूँ यह तमो सपोर्ट कर्म कि तुम करो सही पारस करो मामूली कम यह ट्राई पाँच दह मगर ये सक्सेस गो यूज कर ज्यादा पहन यूज तो कर पाँच हथ के जी तकरीबन यह सीड अत इंडो सैफरानस पे तीज मेहनत चन अत अलबत् कारम ग ठीक कारम ग साफ आ थोड़ा गज बोड आन कारम तो सू कारम दी पग पोश अत इत पे थो यह एंडिंग अगस्त ताम ग थोन अंदर डार्क पूर अनगटिस मज पू यह रोशनी गज ना आसन कह पत् आज द्राव अत पोश पोश तुल असल पे अच्छा गसान जाय कह कारम ग या दपो वो गो यह गासस कुन बचकशी कुन गो इम नसा दिन पोश कह दी पोश प्रेथ कारम दी पोश चाहे जि दी या त्रे दी या अख दी मगर सारी दिन पोश बे अम पत यम सात पोश तुल अम पत त्राव जमीन मज नए सर बे इथे पढ़े इत पढ़े जमीन लोल तथ पे रूज ये मकसद सोन सिर्फ अको अत सैफरानस बढ़ाव दिन पैदावार बढ़ाव बे यमिस जमीन आंद खी टेक्नोलॉजी सारी खुद असल सुत हि सैफरान पन्नी जो यह पद इंडोर सैफरान कल्टिवेशन के दो पहलू हैं। अगर किसान ये समझता है कि मैंने अपने कार्म को अंदर कमरे में रखकर वहां से फूल हासिल होंगे तो वो मैं कामयाब हो गया इंडोर सैफरान पैदावार हासिल करने में, तो टेक्नोलॉजी यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है। इसमें दो पहलू है, एक तो यह है कि पहले हमें इंडोर में यूनिफॉर्म फ्लावरिंग पैटर्न होना चाहिए। उसके लिए हमें तीन चीज़ों का ख्याल रखना है कि हमें माह जून में कार्नस को ज़मीन से हासिल करके अपने कमरों में रखना है। वहाँ पर उसके लिए एक डार्क पीरियड का देना ज़रूरी है जो लगभग 90 से 100 दिन का होता है। उसके बाद वहाँ पर ह्यूमिडिटी का नमी का एक लेवल होना चाहिए और टेम्परेचर, इन चीज़ों तीन चीज़ों का अगर हम ख्याल रखें तो हम अच्छी इंडोर सैफरान पैदावार हासिल कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक आज के इस प्रोग्राम का ताल्लुक है कि ये जो इंडोर सैफरान कल्टीवेशन हम लोगों ने देखा, ये ट्रायल बेसिस पे बहुत सारी जगहों पर इस पर रिसर्च हो रही है, लेकिन यहाँ हमारी जो क्लाइमेटिक कंडीशंस यहाँ कश्मीर की हैं कि सैफरान के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए जो चिलिंग की रिक्वायरमेंट होती है, ये बाकी किसी जगह चिलिंग की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो सकती है। तो ये ट्रायल यहाँ पे जहाँ हमने देखा कि दो दो और तीन तीन फ्लावर एक एक कारों से निकले हैं, यूनिवर्सिटी का काम इस रिसर्च पर जारी है। कोई हतमी राया उस वक़्त तक पेश नहीं की जाएगी जिस वक़्त तक यूनिवर्सिटी इसके बारे में कोई फुल पैकेज आप। नाजरीन खबरनाम जारी, ये निमो अख तजारती वक्फ़।